दोस्तों, खांसी का एक तुरंत कारगर घरेलू इलाज अदरक से होता है। अदरक एक बेहद ताकतवर नेचुरल एंटीवायरल दवा है। ये शरीर में मौजूद वायरस और बैक्टीरिया को खत्म करती है, जिससे खांसी जैसी बीमारियों में तुरंत फायदा मिलता है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको अदरक को खांसी दूर करने के लिए कैसे यूज करना है। खांसी के लिए आपको अदरक का रस निकालकर काम में लेना है। आपको आधा चम्मच अदरक का रस एक कटोरी में लेना है। इसमें आपको 1 चम्मच शहद मिलाना है। साथ ही 2 चम्मच पानी भी आप इसमें मिला लीजिए। इस तरह नेचुरल कफ सिरप बनकर तैयार हो जाएगा। अदरक से बने इस नेचुरल कफ सिरप की ये पूरी मात्रा यानी आधा चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच शहद और 2 चम्मच पानी मिलाकर आपको एक बार में पी लेनी है। यह आपके एक बार की डोज हो गई। इसे आपको दिन में 3 बार पीना है। इसे लेते ही पहले दिन ही खांसी में बेहद आराम मिल जाता है। 2 से 3 दिन में खांसी ठीक हो जाती है। आप जो अदरक का रस निकालेंगे उसे आप फ्रिज में रख सकते हैं और बार बार यूज कर सकते हैं। लेकिन जब आपको इसे काम में लेना हो तो जितनी मात्रा में लेनी हो उतनी मात्रा फ्रिज में से निकालकर थोड़ी देर बाहर छोड़ दीजिए, ताकि वो ठंडा नहीं रहे, उसका टेम्परेचर नॉर्मल हो जाए। फिर आप उसे काम में ले लीजिए। इस तरह आपको दिन में 3 बार अदरक का रस ताजा नहीं निकालना पड़ेगा, जिससे आपका कीमती टाइम और मेहनत दोनों ही बचेंगे। अदरक का रस ज्यादा मात्रा में निकालकर फ्रिज में रखें तो ध्यान रखें कि ज्यादा से ज्यादा 7 दिन तक उसका यूज कर सकते हैं। उसके बाद उसे काम में नहीं लेना चाहिए।